बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ रूमा असद। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज जो रेसिपी मैं आपको शेयर कर रही हूँ बहुत ही चटपटी, बहुत ही चटखारेदार, बहुत ही जायकेदार रेसिपी है हमारी स्पेशल चिकन अचार की रेसिपी। दानेदार चिकन अचार की रेसिपी आज मैं आपको शेयर करूँगी। आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। बेल आइकन के बटन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि आने वाली रेसिपीज़ आपको बआसानी मिल सके। और अगर मेरी रेसिपीज़ आपको पसंद आती हैं तो अपने दोस्त अहबाब में ज़रूर शेयर कर दिया करें और रेसिपीज़ को आप ज़रूर फॉलो कीजिएगा। मैं बहुत ही आसान तरीके से और बहुत ही टेस्टी रेसिपी बनाना सिखाती हूँ और आपको बहुत ज़्यादा पसंद भी आती हैं। अब हम रेसिपी की तरफ आते हैं। आधा किलो देखिए मैंने चिकन ली है। इस पर मैंने हल्के फुल्के कट लगा दिए थे। इसके बाद देखिए मैंने 1 टेबल स्पून इसमें लहसुन अदरक का पेस्ट, थोड़ा सा नमक, हल्दी और लाल मिर्च हस्बे जायका, ये तीनों चीज़ें हमने अच्छी तरीके से इस पर लगाने के बाद 5 मिनट के लिए रख दिया था। इसे 5 मिनट के बाद एक पैन में ऑयल गर्म करने रख दिया और इसमें इसको फ्राई करने के लिए रख दिया। अच्छी तरीके से हमें इसे फ्राई करना है हाई फ्लेम पे। ताकि देखें हस्बे जायका हमें नमक लेना है, हस्बे जायका पिसी हुई लाल मिर्च और हस्बे जायका ही हमें हल्दी लेना है और 1 टेबल स्पून लहसुन अदरक का पेस्ट डाल के इसको अच्छी तरीके से मिक्स करके हमें 5 मिनट के लिए रख देना है। इसका फ्लेवर बहुत ही ज़बरदस्त आता है, आप ये करके देखिएगा। 2 अदद मैंने टमाटर लिए थे बड़े साइज़ के, 2 अदद दरमियाने साइज़ की हरी मिर्चें, थोड़ा सा हरा धनिया, थोड़ा सा पुदीना और थोड़ा सा नींबू का रस मैंने इसमें ऐड कर दिया था और इसे अच्छी तरीके से ग्राइंड कर लिया था। ग्राइंड करके हम इसे रख देंगे। इसके बाद हम देखें चिकन हमें फ्राई जो करने रखी थी अच्छी तरीके से फ्राई हो चुकी है, कलर बिल्कुल चेंज हो चुका है। इसी तरीके से जब चिकन फ्राई हो जाएगी इसके बाद जो हमने ग्राइंड किया है ना टमाटर वगैरह वो हम इसमें ऐड कर देंगे। हाई फ्लेम पे ही अभी हम बना रहे हैं। देखिए मैंने टमाटर इसमें ऐड कर दिए हैं। टमाटर में मैंने थोड़ा सा पानी डाल के ग्राइंड किया था और देखिए अब इसमें हमने ऐड कर दिया है। अब इसमें पानी डालने की ज़रूरत नहीं है। अब देखिए मसाले आप देख सकते हैं 1 टीस्पून नमक है, 1 टीस्पून पिसा हुआ गरम मसाला है, 1 टेबल स्पून भर के हमने किसी ब्रांड का अचार मसाला लेना है और 1 टेबल स्पून पिसा हुआ धनिया है, 1 टीस्पून भर के हल्दी लेनी है और 1 टीस्पून ही हमने जीरा लिया है। देखिए इसमें कलौंजी और सौंफ जो होती है ना अचार मसाले में डली हुई होती है ना, इसलिए हमें इसमें अलग से डालने की ज़रूरत नहीं होती। इसलिए हम थोड़ा सा अचार मसाला इसमें ऐड कर देते हैं, बाकी थोड़े घर के मसाले भी होते हैं। अब देखिए मसाले मैंने तमाम ऐड कर दिए हैं। हाई फ्लेम पे ही इसे बना रही हूँ, थोड़ा बहुत ज़्यादा हाई फ्लेम पे नहीं है, नॉर्मल इस पर रखा है मैंने और अच्छी तरीके से हम इसे भून लेंगे मसाले के साथ। अब इसमें हम दही ऐड कर देंगे। 2 से 3 मिनट मसाले के साथ पकाएंगे। फिर तकरीबन 4 टेबल स्पून मैंने दही ऐड कर दिया है इसमें। दही के साथ इसकी अच्छी तरीके से हम भुनाई करेंगे हाई फ्लेम पे, क्योंकि जितनी हम तेज़ आग पे इसकी भुनाई करेंगे ना इसका पानी इतनी जल्दी खुश्क हो जाएगा और ऑयल ऊपर आ जाएगा। फिर हमारी रेसिपी समझे बिल्कुल तैयार है। फिर हम इसमें हरी मिर्च ऐड कर देंगे। आप देख सकते हैं ऑयल ऊपर आ चुका है। अब इसमें मैं 4 अदद हरी मिर्चें दरमियाने साइज़ की ऐड करूँगी। हरी मिर्चें अपने जायके के मुताबिक डाल सकते हैं। मैंने 4 अदद डाली हैं और हरी मिर्चों के बीच में अगर आप चाहें तो मसाला भी भर के डाल सकते हैं, मगर मैंने सादी डाल दी है, मगर मैंने इस पर कट लगा दिए थे। हाई फ्लेम पे हम इसे बना रहे हैं। देखिए बहुत ही ज़बरदस्त सी दानेदार सी रेसिपी हमारी तैयार है। दानेदार चिकन अचारी गोश्त तैयार है, बहुत ही मुनफरिद स्टाइल में और एक बहुत ही मुनफरिद जायके के साथ मैं आपको ये रेसिपी सिखा रही हूँ। आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इंशाअल्लाह ताला आपको मेरी रेसिपी भी ज़रूर पसंद आएगी। दावतों वाला मैंने आज आपको अचार गोश्त बनाना सिखाया है। आप दावतों में बनाएं, सबको खिलाएं, इंशाअल्लाह ताला ज़रूर पसंद आएगा सबको। ये देखिए अब इसकी भुनाई हो चुकी है, ऑयल भी ऊपर आ गया है, हरी मिर्चें भी बिल्कुल तकरीबन गल चुकी हैं। ये देखिए दानेदार रेसिपी हमारी तैयार है। आप शोरबा ज़रा सा रख सकते हैं, डाल सकते हैं, चाहें तो बिल्कुल भुना हुआ भी रख सकते हैं। आप अपने टेस्ट के मुताबिक रख दीजिएगा, लेकिन ये हल्का हल्का भुना हुआ ही अच्छा लगता है। 2 से 3 मिनट ढक दिया था और अब ये बिल्कुल तैयार हो चुका है। आप देख सकते हैं क्योंकि मैंने थोड़ा सा पानी इसलिए ऐड कर दिया था ताकि हरी मिर्चें गल जाएँ और 2 से 3 मिनट के लिए इसलिए ढक भी दिया था। अब देखिए हमारी रेसिपी बिल्कुल तैयार हो चुकी है। दानेदार चिकन अचारी गोश्त तैयार है। तंदूर की रोटी, नान, चपाती के साथ खाएंगे, सबको खिलाएंगे। दावतों वाला चिकन अचारी गोश्त बिल्कुल तैयार हो चुका है। आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, इंशाअल्लाह ताला आपको ज़रूर पसंद आएगा। ये देखें, यकीनन देखने से ही आपके मुंह में पानी आ रहा होगा। थोड़ी सी अदरक भी मैंने कटिंग करके इसमें ऐड कर दी थी, वो मैं आपको दिखा नहीं पाई थी क्योंकि अदरक के बगैर अचार गोश्त वगैरह या कोरमा नहीं अच्छा लगता, तो मैंने थोड़ी सी अदरक बारीक कटिंग करके इस पर ऐड कर दी थी। अब हम आपको इसको डिश आउट करके दिखा देते हैं। बहुत ही ज़बरदस्त भी हमारी रेसिपी तैयार हो चुकी है।
ये देखिए माशाल्लाह सुबहान अल्लाह, स्पेशल चिकन अचार की रेसिपी तैयार है। आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, इंशाअल्लाह ताला आपको ज़रूर पसंद आएगी। और कमेंट्स के ज़रिए ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरी रेसिपीज़ कैसी लग रही हैं और आप इसको फॉलो तो कर रहे हैं ना। और चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मुझे आपके कमेंट्स का इंतज़ार रहेगा। मुझे आपके कमेंट्स पढ़ना बहुत अच्छे लगते हैं। अगर आप कोई और रेसिपी बनवाना चाहते हैं तो ज़रूर बताइएगा। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।